Hello everyone, welcome to the video lecture series of Emerging Domain in Electronics Engineering. Subject code is KEC201T and here we are in lecture number 17 of unit number 1. So in the last lecture we have discussed the varector diode, what is the varector diode concept, how it works and what is the concept of capacitance of the junction, right? Now in this lecture hum log baat karne wale hain is unit number 1 ke last topic ki, that is called liquid crystal display, yani ki liquid crystal display LCDs kya hai, what is the concept, what is the working structure, operation kya hai, and advantage and disadvantages. To chaliye one by one sabko cover up karte hain in this lecture on liquid crystal display. So LCD stands for liquid crystal display. Now it is basically a display technique in which liquid crystals are used in order to produce an image on the screen. जी हाँ, हम लोगों ने CRT का concept भी पढ़ा होता है कहीं ना कहीं, cathode ray tube जहाँ पे हम electron emission का use करते हैं to produce the image on the screen. LCD के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं कि यहाँ पे basically liquid crystals हैं जिनका use करके image जो generate होती है on the screen. Now these liquid crystals displays the images or the character as the light emitted by the source can be either passed or obstructed by the molecular movements of the crystal. Ji haan, abhi aap aage dekhenge ki crystal ke upar light emission hoga. Ab is crystal mein jo molecules hain wo apna polarization change karte hain, unki activity ke according yahan pe aapki screen pe image generate hoti hai. Right, so this is the main principle you can say of liquid LCD, that in this when the light emitted on the liquid crystal displays, then they will display the image on the screen. Right, ab agar main sabse pehle structure ki baat karu of LCD, so this is the construction structure of LCD. It consists of a liquid crystal having a thickness of nearly about 10 to 20 micrometer is placed between two glass sheets. To aap yahan pe dekhenge there are two glass sheets jinke beech mein sabse pehli cheez ye aapka kya rakha hua hai, ye aapka liquid crystal in dono ke beech mein rakha hua hai. Now to apply the voltage, agar mujhe is pe voltage apply karni hai, so on the inner surface of the two glass sheet there will be conductors are inserted. Ye aap dekhenge these are the conductors jo basically aapki electrodes ko form karte hain jahan pe hum positive aur negative voltage ko apply karte hain. Right, then uske baad agar hum dekhe, the external potential is provided to the display unit with the help of these two electrodes, jo bhi maine aapko baat boli ki with the help of these two electrodes hum external potential yahan pe apply karenge. The next point is, what is that? The light emitted by the source is first fed to the polarizer. अब यहाँ पे क्या है, हमने लिक्विड क्रिस्टल की बात कर ली. ये लिक्विड क्रिस्टल दो ग्लास शीट से कवर्ड रहता है जिसके बीच में हमने यहाँ पे इलेक्ट्रोड लगा दिए जहां पे हम वोल्टेज अप्लाई करेंगे. नाउ एक हमने चीज पढ़ी थी कि वी हैव टू एमिट द लाइट ऑन दिस LCD. राइट, इस लिक्विड क्रिस्टल पे लाइट एमिशन होता है तभी तो स्क्रीन इमेज प्रोड्यूस होगी. तो लाइट कहां से आएगी? लाइट प्रोडक्शन के लिए यहां पे दो टाइप की पोलराइजेशन शीट यूज की जाती हैं. वंस द लाइट इज पोलराइज्ड टू द फर्स्ट पोलराइजर, जो कि यहां पे लिखा हुआ है 0 डिग्री, राइट, देन द नेक्स्ट पोलराइजर इज ऑफ द अपोजिट पोलैरिटी. लाइक यहाँ पे दो टाइप के वर्टिकल एक पोलराइजर होते हैं, वन इज कॉल्ड वर्टिकल एंड वन इज कॉल्ड हॉरिजॉन्टल. तो यहाँ पे बोला जाता है कि जो ये फर्स्ट पोलराइजर है जहां पे आपकी लाइट एमिट हो रही है, जहां पे आपकी लाइट इंसिडेंट हो रही है, नॉट एमिशन, लाइट इंसिडेंट हो रही है, सो इंसिडेंट जहां पे होगी दैट इज कॉल्ड द वर्टिकल पोलराइजर. और अगर ये वर्टिकल पोलराइजर है तो जो लास्ट में जहां से आपकी स्क्रीन प्रोड्यूस होनी है, जहां पे आपकी इमेज प्रोड्यूस होनी है, वहां से पहले भी एक पोलराइजर शीट लगाई जाती है. दिस polarizer is having the opposite polarity of this particular input polarizer. तो अगर यहाँ पे vertical polarizer है, तो ये जो output polarizer होगा, ये 90 degree rotated, यानी कि horizontal polarizer कहलाता है. And in the last of the construction, हम यहाँ पे एक end पे एक glass cover को place किया जाता है, जिसपे कि आपकी desired image display होती है. तो this is all about the structure, or you can say construction structure of LCD, right? अब देखते हैं इसकी वर्किंग कैसे होती है, राइट. अभी जो हम बात बोल रहे हैं वही चीज बेसिकली वर्किंग में भी आ जाएगी. तो हियर इज द वर्किंग स्ट्रक्चर ऑफ दिस एलसीडी, कि हमने यहाँ पे सबसे पहले बोला था देयर इज अ पोलराइजर, देयर इज अ ग्लास शीट, यहाँ पे लगा है आपका लिक्विड क्रिस्टल, इसके दोनों तरफ आपका इलेक्ट्रॉड है, दिस इज अ नेगेटिव इलेक्ट्रॉड, पॉजिटिव इलेक्ट्रॉड, और इसके आगे आपका फिर से दोनों तरफ ग्लास शीट लगी है और उसके आगे दोनों साइड आपका पोलराइजर लगा है. अब यहाँ पे इनपुट साइड पे आपका लाइट रे इंसिडेंट होगा, तो दिस इज अ लाइट सोर्स, और आउटपुट एंड पे आपका लगा होता है
है डिस्प्ले इमेज जहां पे बेसिकली आपका ग्लास कवर है जहां पे आपकी इमेज डिस्प्ले होनी है राइट. तो दिस इज वी हैव सीन इन द कंस्ट्रक्शन पार्ट. अब अगर मैं वर्किंग की बात करूं तो वर्किंग में यहां पे क्या हो रहा है. नाउ लाइट फ्रॉम द लाइट सोर्स इज एमिटेड एंड अलाउड टू फॉल ऑन द वर्टिकल पोलराइजर. सबसे पहले लाइट आपकी इस वर्टिकल पोलराइजर पे आएगी. अब हम मान के चलते हैं कि जैसे ही वो वर्टिकल पोलराइजर से पास होगी तो जो हमारी लाइट इंसिडेंट लाइट थी अनपोलराइज लाइट दैट विल बी गेट वर्टिकली पोलराइज ड्यू टू दिस पोलराइजर. नाउ अब ये लाइट पास होगी आपकी इस ग्लास शीट से. ग्लास शीट से पास होने के बाद वो आएगी इस इलेक्ट्रोड पे. अब इनिशियली मान के चलते हैं कि इस इलेक्ट्रोड पे अभी कोई एक्सटर्नल पोटेंशियल प्रोवाइडेड नहीं है. व्हेन इनिशियली नो एक्सटर्नल पोटेंशियल इज प्रोवाइडेड बिटवीन द टू इलेक्ट्रोड्स देन व्हाट हैपेंस द मॉलिक्यूल्स ऑफ द लिक्विड क्रिस्टल रिमेन्स ट्विस्टेड. यानी कि यहाँ पे जो आपके मॉलिक्यूल्स हैं इनसाइड दिस लिक्विड क्रिस्टल दीज आर ट्विस्टेड और यू कैन से दीज आर कनेक्टेड टुगेदर. दिस कॉजेज द वर्टिकली पोलराइज लाइट टू गेट हॉरिजॉन्टली पोलराइज लाइट ड्यू टू द ओरिएंटेशन ऑफ द मॉलिक्यूल्स. यानी यहाँ पे जब हमने कोई पोटेंशियल अप्लाई नहीं किया तो ये जो मॉलिक्यूल्स हैं इनसाइड योर लिक्विड क्रिस्टल ये इस वर्टिकली पोलराइज लाइट को हॉरिजॉन्टली पोलराइज लाइट में कन्वर्ट कर देते हैं. And now this horizontally polarized light from the output of the pneumatic crystal is fed to the horizontal polarizer, right? अब ये horizontally polarized wave है, यानी आप ये कह सकते हैं कि जब यहाँ light incident हुई, so यहाँ से as it is vertically polarized होके pass on हो गई. अब molecules क्योंकि यहाँ पे twisted हैं, तो इन molecules ने इन इनकमिंग लाइट सोर्स को एक तरह से 90 डिग्री रोटेट कर दिया और जो वर्टिकली पोलराइज वेव थी वो आपकी हॉरिजॉन्टल पोलराइज वेव में कन्वर्ट हो गई. अब ये जो 90 डिग्री रोटेशन हुआ तो ये 90 डिग्री रोटेशन आपका इस सेकंड पोलराइजर जो कि हमेशा अपोजिट पोलैरिटी का लगाया जाता है फ्रॉम दिस फर्स्ट पोलराइजर. अगर 0 डिग्री था तो ये 90 डिग्री था. तो अभी 90 डिग्री जो वेव पोलराइज हो गई राइट इनका ओरिएंटेशन चेंज हो गया. नाउ दे कैन इजिली पास फ्रॉम दिस हॉरिजॉन्टल पोलराइजर एंड मेक अ विजिबल इमेज ऑन दिस पर्टिकुलर ग्लास कवर राइट. तो यही लाइन यहां पे लिखी हुई है दस इट पासिस द लाइट देयर बाय कॉजिंग इल्यूमिनेशन ऑफ द पिक्सल हेंस जनरेट्स अ विजिबल स्क्रीन विजिबल इमेज ऑन द स्क्रीन राइट. बट अगर आप यहाँ पे अपोजिट केस कंसिडर करें लाइट व्हेन सपोज वी आर अप्लाइंग अ लार्ज वोल्टेज बिटवीन द टू इलेक्ट्रोड. जब हम यहाँ पे इन दो इलेक्ट्रोड पे लार्ज वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं तो क्या होगा. इस लार्ज वोल्टेज की वजह से दिस विल कॉजेज द मॉलिक्यूल्स टू गेट डैमेज कॉजिंग इट टू ऑपरेट इन अ स्ट्रेट मैनर. जब हम यहाँ पे हाई वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो मॉलिक्यूल जो है जो हमने अब तक पढ़ा था वी आर ट्विस्टेड दे आर बॉन्डेड टूगेदर वो एक तरह से ब्रेक डाउन हो गए. ब्रेक होने का मतलब कि यहां से जो लाइट पास ऑन हो रही थी अब वो मॉलिक्यूल उन लाइट को कोई भी पोलराइजेशन नहीं करेगा मतलब उसके ओरिएंटेशन को चेंज नहीं करेगा. लाइट विल बी पास ऑन एज इट इज राइट. तो जब लाइट एज इट इज पास ऑन हो रही है जो 0 डिग्री ट्विस्टेड थी यानी वर्टिकली पोलराइज थी वो एज इट इज पास ऑन हो गई. तो अब जब ये 90 डिग्री यानी इस पोलराइजर पे आएगी तो क्या होगा. दिस लाइट विल ब्लॉक बाय दिस पोलराइजर क्योंकि इसका एंगल तो 0 डिग्री है और ये 90 डिग्री रोटेशन को पास करता है. तो दैट मींस यहां पे लाइट आपकी क्या हो जाएगी लाइट सिग्नल यहां पे आपके ब्लॉक हो जाएंगे. सो दिस वर्टिकल पोलराइज लाइट ब्लॉक्स बाय द हॉरिजॉन्टल पोलराइजर देयर बाय जनरेटिंग अ डार्क पिक्सल एट द डिस्प्ले. तो यहां पे कोई इमेज जनरेट नहीं हो रही ओनली वी आर गेटिंग अ डार्क पिक्सल राइट. सो दिस इज द वर्किंग स्ट्रक्चर हाउ वी गेट अ ब्राइट इमेज और अ डार्क इमेज ऑन द ग्लास कवर स्क्रीन. नेक्स्ट अगर मैं बात करूं एलसीडी के रिगार्डिंग तो व्हाट आर द एडवांटेज. सो फर्स्ट एडवांटेज सेड दैट द हीट जनरेटेड ड्यूरिंग ऑपरेशन इज लेस एज कंपेयर टू सीआरटी एंड एलईडी. यानी यहाँ पे हीट जनरेशन जो हो रही है वो कम है एज कम्पेयर टू सीआरटी एंड एलईडी. पावर कंजप्शन ऑफ एलईडी जो है वो बहुत कम होता है एज कम्पेयर टू अदर डिस्प्ले डिवाइस. यानी कि वही एलईडी एंड सीआरटी के रिस्पेक्ट में आप कह सकते हैं. तो पावर कंजप्शन कम है हीट जनरेशन कम है और उसके बाद एलसीडी द ओवरऑल कॉस्ट जो है एलसीडी की वो लो होती है और एलसीडी आपके सुटेबल है विद द यूज ऑफ मॉस इंटीग्रेटेड सर्किट. जी हाँ आज के डेट में जो यूज होता है वो आपका मॉस इंटीग्रेटेड सर्किट है. यानी कि बीजेटी के बाद अभी आप मॉस पढ़ेंगे सब चीजें आप पढ़ेंगे इंटीग्रेटेड सर्किट के अंदर. तो आज की डेट में जो मॉस इंटीग्रेटेड सर्किट है उसके लिए आपका एलसीडी कंपैटिबल है. सो दीज आर सम ऑफ द एडवांटेजेस ऑफ एलसीडी. इसी तरह अगर हम डिसएडवांटेज की बात करें तो डिसएडवांटेज है इसे एक एक्सटर्नल सोर्स ऑफ लाइट चाहिए फॉर डिस्प्लेइंग द इमेज. इट रिक्वायर्स अ टेंपरेचर रेंज इज लिमिटेड दैट इज लाई बिटवीन 0 टू 60 डिग्री सेल्सियस. इतने ही ऑपरेटिंग टेंपरेचर रेंज के अंदर ये ऑपरेट कर सकता है. एलसीडी यूनिट्स आर रिलायबल डिस्प्ले यूनिट लेस रिलायबल होता है. एलसीडीज आर लेस रिलायबल डिस्प्ले यूनिट एंड द इमेज विजिबिलिटी रिलाइज ऑन द लाइट इंटेंसिटी. जी हाँ सोर्स ऑफ लाइट कितनी इंटेंसिटी प्रोवाइड कर रही है उसी पे आपकी इमेज विजिबिलिटी डिपेंड करेगी. तो दीज आर सम ऑफ द इश्यूज और यू कैन से सम ऑफ द डिसएडवांटेज विद रिस्पेक्ट टू योर एलसीडी. सो विद दिस
I have completed this first unit जहाँ पे हम लोगों ने last lecture cover up किया है. और यहाँ मैं एक आपको बात बोलना चाहूँगा कि अगर आपके पास जो हमने last 5 lectures discuss किए हैं regarding special purpose doubt, ये special purpose doubt केवल मैंने in short cover इसलिए ही किए हैं क्योंकि आपको उतना ही यहाँ पे जानना है जितना paper point of view से important है. क्योंकि इस पे जो question बनते हैं इन doubts के ऊपर, like just define particular diode, like define liquid crystal display. अगर मैं last semester की बात करूँ, last paper की बात करूँ, तो वहाँ पे direct question है कि liquid crystal display क्या है, इसका explain the working and structure of LCD. या आप पे आ सकता है कि write a short note on LCD. तो इसी type के question बनते हैं. इसलिए lectures में मैंने उतना ही material आपको दिया है कि आप उस particular एक question को attempt कर पाएं. इसी के साथ अगर मैं बात करूं तो हमारे यूनिट नंबर 1 यहां पे मैं करता हूं कंप्लीट. यूनिट नंबर 1 ऑल टॉपिक्स नाउ वी हैव कवर्ड, राइट. और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, हमने हर एक टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर किया. एंड आई आल्सो होप कि आप लोग इस पूरे लेक्चर सीरीज को करने के बाद इस सब्जेक्ट में कहीं से कहीं तक कोई डाउट नहीं रखने वाले हो, राइट. नाउ इन द अपकमिंग लेक्चर हम लोग स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर 2, जहां पे दो मेन टॉपिक हैं आपके. वन इज कॉल्ड बीजेटी एंड वन इज कॉल्ड एफईटी. तो फर्स्टली वी विल डिस्कस बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर. तो बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू.